कुछ इस तरीके की साउंड इफेक्ट चाहिए सबको अपनी वीडियो पे, लेकिन पता नहीं है इसको डाउनलोड कहाँ से करना। जिस वेबसाइट से आप ये सब साउंड ट्रैक डाउनलोड कर सकते हो वो सारे पेड है। तो क्या करूँ, कुछ सॉल्यूशन बताएगा? अबे टेंशन किस बात की है, बता रहा हूँ ना, थोड़ा सब्र रख। अभी जाओ कमेंट बॉक्स पे और वहाँ पे वर्ड टाइप करो साउंड पैक, जिससे मेरे जो भी इंटरेस्टिंग साउंड जो मैं यूज करता हूँ अपनी वीडियो पे वो मैं डायरेक्टली आपको आपके इंस्टाग्राम आईडी पे सेंड कर दूंगा। आपको करना क्या, आपको सिर्फ कमेंट बॉक्स में जाके साउंड पैक वर्ड टाइप करना। अगर आपको और जल्दी रिस्पॉन्स चाहिए तो आप एक व्हाट्सएप पे पिंग कर सकते हो, नंबर आपको कैप्शन पे मिल जाएगा और वहां पे मैं आपको सारे जो मोशन बैकग्राउंड जो मैं यूज करता हूँ, एनिमेटेड जो गिफ्स होते हैं और जो मीम टेम्पलेट रहते हैं और इंटरेस्टिंग साउंड जो रहते हैं जो अपनी वीडियो पे यूज करता हूँ वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अगर अच्छी लगी होगी वीडियो तो प्लीज सेव और शेयर जरूर कर लेना।